السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بمرحبا صباح الناس تنفضل أبولو كترا تو مجھے کل جو ہے پھوڑا نکلا تھا وہ جو ہے پھٹ گیا ہے یہ دیکھے فوریج بھی نکالا ہے اور ادھر دیکھیں یہ جو نظر اب آ رہی ہے یہ جو ہے مجھے لگتا ہے دکان پر جا رہی ہے زینب سلام کرو یہ کہتے سلام کہاں جا رہی ہے آج ہم سکول نہیں گئے اس لیے آج ہمارے لیے اتوار ہے اتوار یعنی کیا سمجھ کے کہ آج ہم نے چھٹی کی ہے چھٹی آج ہے نا سوار ہے کل چھٹی تھی کل جو ہے نا اتوار تھا تو ابھی میں کھیلنے لگا تھا میں جا رہا ہوں گھر یہ دیکھیے یہ جو ہے نا کپڑے دھلے ہوئے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گڈ مارننگ صبح بخیر امید کرتی ہوں کہ آپ بھی ٹھیک ہوں گے الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں جہاں بھی رہے خوش رہے آباد رہے ہمیں دو میں یاد رکھے ہنستے مسکراتے رہے پھولوں کی طرح جو نیو ہے ہمارے چینل کو کر دے سبسکرائب لائک شیئر اور اچھے اچھے کمنٹ تو دودھ جو ہے نا ابھی کباب لے کے آیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کو جو ہے نا جاگ لگا کے رکھ دوں گی اس کی بن جائے گی دہی پھر جو ہے نا اس کی لسی بنائیں گے مکھن ہوگا اور مکھن سے روٹی مکھے گی ویسے آج جو ہے نا کباب اور حبیب سکول نہیں گئے انہوں نے زید کی کل جو ہے نا مجھے ٹائم نہیں ملا میں نے ان کے یونیفارم نہیں دھلے کیے تھے یونیفارم ان کے جو ہے نا خراب ہوئے پڑے تھے اور اسی وجہ سے یہ دونوں آج سکون نہیں گئے تو میں جو ہے نا یہ دودھ گرم کر لوں اور آپ سب بہن بھائیوں سے گزارش ہے ہماری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے اور ہمارے ساتھ رہنا ہے اور یہ تھوڑا سا دودھ جو ہے نا یہ آپ کے بھائی کے لیے میں رکھتی ہوں کیونکہ اس کو نیند نہیں آتی اگر وہ دودھ نہ پیے تو اسے نیند نہیں آتی بسم اللہ اور چلتے ہیں مزیدار ویڈیو کی طرف اور یہ لسی تو میں نے ڈالنی ہے بسم اللہ بس اتنی سی لسی جو ہے نا ڈالتے ہیں پھر اسے گرم کر کے رکھ دیں گے جیسے کہ امی جا رہے ہیں کپڑے دھلائی کر لیا ہے یہ آدھے کپڑے دھلائی ہوئے ہیں آدھے ہمارے جو ہے نا دھل رہے ہیں ہاں کیونکہ گرمیاں آ رہی ہیں نا اب تو کپڑے ڈیلی کے ہوں گے بچے جو ہے نا کپڑے ڈیلی کے اتاریں گے ہاں جی دودھ جو ہے نا مجھے ادھر ہی گرم کرنا پڑا کیونکہ تندور میں نے گرم کیا نہیں ہے تو اسی وجہ سے جو ہے نا دودھ میں اندر گرم کرو ویسے تھوڑا سا جو ہے نا آٹا پڑا ہے بچوں کے لیے جو ہے نا روٹی بنانی ہے ابھی تک تندور ادھر گرم ہو رہا ہے بڑے گھر وہاں پہ میں نے تھوڑی بہت لکڑیاں ڈال دی ہیں تو ادھر ہی جو ہے نا روٹی بنائیں گے اور دودھ میں ادھر گرم کر رہی ہوں چولہے پہ ویسے جو نا جو ہم سحری کے ٹائم کھانا کھاتے ہیں نا تو میں جو ہے نا روٹی بنا کے رکھ دیتی ہوں جب آنکھ میری کھلتی ہے تو پھر جو ہے نا لسی بناتے ہیں لسی بنا کے اس روٹی کو گرم کر کے مکھن لگا کے پھر ہم کھاتے ہیں ویسے جو یہ روٹی ہوتی ہے نا ایسی رات کو بنا کے رکھ دیا کریں یہ روٹی ٹھنڈی ہو جاتی ہے میدے کے لیے سارا دن پتہ بھی نہیں چلتا کہ روزہ ہے کہ نہیں اسی وجہ سے میں روٹی بنا کے رکھ دیتی ہوں پھر جو ہے نا صبح بچوں کے لیے تازی روٹی بنانی پڑتی ہے اور یہ دودھ گرم ہو جائے اور یہ بھی اس کو جو ہے نا ابلنے کے لیے رکھ دوں گی اور بعد میں جو ہے نا جاؤں گی روٹی بنانے کے لیے اور ادھر جو ہے نا یہ ڈبے وغیرہ لگائے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ اور کمنٹ میں بتانا ہے کہ یہ کیسے لگ رہے ہیں اور یہ کھڑکیاں بھی لگائی ہیں اور ادھر بھی لگی ہوئی ہیں کھڑکی یہ دیکھیں ویسے جو ہے نا یہ کچن ہے چھوٹا سا کچن آپ کے بھائی نے بنوایا ہے بس چلے کوئی بات نہیں میرا گزارا جو ہے نا ہو جائے گا ویسے ایک بندہ جو نا ادھر کوکنگ وغیرہ کر سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ خیر کرے دودھ گرم کر لوں حبیب اللہ کو بھوک بہت زیادہ لگی ہوئی ہے اور بعد میں جائیں گے روٹی بنانے کے لیے یہ دیکھیے امی جانا جو ہے نا یہ بازار سے نیا ریپر لیا ہے یہ دیکھیے یہ جو ہے نا پھول اگا ہوا ہے اور ادھر جو ہے نا امی بھی آ گیا روٹی بنانے کے لیے چلے ہاں جی ویسے جو آٹا رکھا تھا نا فریج کے اندر تو ابھی جو ہے نا وہ بھانجی آئی اس نے بلایا کہ جلدی آئیں تو روٹی لگانی ہے یہ دیکھیں یہ ہمارا جو ہے نا آٹا تھا بس بچوں کے لیے ناشتہ بن جائے گا چلیں ادھر بڑے گھر روٹی بناتے ہیں پھر آپ نے مزے سے کھانی ہے صحیح ہے ہاں جی ہم جو ہے نا جا رہے ہیں روٹی لگانے کے لیے ہاں جی روٹی لگانے کے لیے جا رہے ہیں پہلے ہم پہنچ چکے ہیں بڑے گھر روٹی لگانے کے لیے اور ادھر جو ہے نا یہ دیکھیے بچے جو ہے نا کھیل رہے ہیں زینب جو ہے نا یہ گندی بچی بنی ہوئی ہے سکول نہیں جاتی سلام کر
कीती वे केड़े वेले बारो कीती वे तू स्कूल क्यों नहीं वेली जड़ा तेरा अहमद चाचू है जड़ा तक दे दे वहां के किसी जाना बण गंदी थी नहीं वेली बस एक मां तने सलाम ही कहना दे सा ये जड़ी स्कूल नहीं वेली चले छोटी लगा ले आ जा एक लकड़ी जो है ना अभी तक जल रही है और इधर जो है ना पेड़े भी बनाए जा रहे हैं और मैं भी पेड़े बनाती हूँ रोटियाँ लग रही हैं और इधर जो है ना रोटियों पे मक्खन लग रहा है। हाँ जी ये देखिए अबू जो है ना आ गए हैं। अस्सलामुअलैकुम जी, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब खैर खरिया से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है। आप सब बहन भाइयों की दुआ से अभी तक जो है ना गला ठीक नहीं हुआ, बाकी सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखें उसको भी खांसी आ गई। यहाँ पे रोटियाँ लगाई जा रही हैं, बच्चों ने मेरे ख्याल में नाश्ता करना होगा। हैं अभी बोला करना था, इसी वजह से इनके लिए ताजी रोटी बना रही हूँ। अच्छा जी जी, आटा कल मैंने रख दिया था, स्कूल भी नहीं गए, इसका फिर जो ना वही फोड़े का मसला है। अल्लाह पाक खैर करे, इसे फोड़े नहीं छोड़ते, हमारा जो है ना गला ठीक नहीं होता और एलर्जी पूरे जिस्म पे, अजीब किस्म की यार तकलीफें मिलेट गई है ना। मिलेट गई है, सही है खेवे। अच्छा चौकी दे रहे? बस एक रोटी खड़ी है तनूर। अच्छा मैंने फिर जाना है, काफी सारे काम हैं जो पड़े हैं करने हैं, रोजमर्रा के जो काम होते हैं काफी सारे। चलें जी, आपने वो काम भी करना है और हमारा साथ भी देना। इस वीडियो में आप कम आते हैं, फिर बहन भाई नहीं देखते, वो कहते हैं कि ये नहीं आया, हम नहीं देखते। अच्छा मैं सोना हूँ, मुझे देखते हैं? हाँ। है? है वैसे काफी दिन हो गए काम में मसरूफ होते हैं ना, तो इस वीडियो में कम आते हैं। हाँ, क्योंकि काम बहुत ज्यादा है, ज्यादा फोकस जो है ना उस चैनल पे है, क्योंकि रमजान शरीफ में अल्हम्दुलिल्लाह जो ज़कात वगैरह इमदाद वगैरह आती है तो फिर उसी पे ज्यादा वर्क करना पड़ता है ना। हाँ जी, और हबीबुल्ला भी छोटा है, खुबैब भी छोटा है, वो जो ना ये काम नहीं कर सकते, इसी वजह से जो ना इसको अकेले में सारा काम करना पड़ता है। हाँ, फिर भी कुछ थोड़ा बहुत हबीबुल्ला साथ दे रहा है, खुबैब भी, चले वीडियो बना लेते हैं। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, आप जो ना जल्दी ठीक हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। और काम भी इंशाल्लाह जल्दी खत्म हो जाएगा। अच्छा करवाए इनको नाश्ता, मैं फिर चलता हूँ। ठीक है जी, ओके ओके, बस रोटी लग चुके हैं जी, अब हम जा रहे हैं घर। और अम्मी जान को तो आज रोजा नहीं है, अम्मी जान की तबीयत भी ठीक नहीं है, अब्बू जान की भी, उनको भी नाश्ता करवाना है, बिच्चू ने भी करना है। हाँ जी, तो फिर मैं चलता हूँ जी अपने काम पे। अबू जो है ना अभी वापस आए, अबू जो है ना वजू कर रहे हैं हमारे बात करने के लिए, और मैं घर जा रहा हूँ, व्लॉग बनाना है, व्लॉग बनाएंगे फिर आप सब बहनों को दिखाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, सब्जी जो ना हमारी कटाई हो चुकी है, पेस्ट भी बन चुका है और आग जो ना मैंने जला ली है। आपका भाई कहीं पे गया हुआ था, अब नमाज अदा कर रहा है, तो खुबैर जो है ना कैमरा मैन बना हुआ है। हाँ जी, एल भी हमारा खत्म हो गया था, ये एल नहीं है सॉरी, ये घी है, क्योंकि सर्दियों में जो ना हम एल इस्तेमाल करते हैं, गर्मियों में हम ये घी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो सर्दियों में जो ना जो एल होता है वो ठीक होता है। इसकी कटाई कर लूँ, बाद में जो है ना सारे मिसाले वगैरह ऐड करूँगी और सारा बनाऊँगी। बस एल मैंने डाल दी है, अब जो ना ये जा रहा है पेस्ट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे ना ये सब मिसाले जो है ना, ये प्याज और टमाटर, खुश्क धनिए, लहसुन, सबका जो है ना मैं पेस्ट बना लेती हूँ। पेस्ट बना के फिर जो है ना इसको मैं तड़का लगाती हूँ। सबसे पहले जा रही है हल्दी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दूसरे नंबर पे जा रही है लाल मिर्च, और तीसरे नंबर पे ये ना ये नमक और सारे मिसाले जो है ना ये मिक्स हो गए हैं। एक दिन जो है ना वो हबीबुल्ला को पता नहीं था, हबीबुल्ला ने ये मिक्स कर दिया। चले मैंने कहा इसको जो है ना ज़ाया नहीं होने देती मैं, ये इस्तेमाल हो जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह, ये ना इस्तेमाल हो रहे हैं। और इधर खड़ी है मेरे साथ बिल्लो, क्या नाम है आपका? हुमैरा। वैसे इसका नाम जो है ना हुमैरा है, इसे प्यार से सब बिलो बिलो कहते थे जब अपनी अम्मी के पास थी, तो तब से जो है ना इसे बिलो ही बुलाते हैं। वैसे इसका नाम हुमैरा है। मिसाले हमारे सारे जो है ना देगची के अंदर चले गए हैं, अब ये तंदूर के ऊपर भी आ चुकी है देगची। देगची वैसे जो हमारी हांडी है ना, हांडी टूट गई थी, तो बाजार जो है ना मेरा चक्कर भी नहीं लगा,
जब बाजार जाऊंगी तो इंशाल्लाह फिर और न्यू हांडी लाऊंगी, फिर जो है उसमें बनाएंगे खाना। मिसाले हमारे ब्राउन हो रहे हैं, बस ये थोड़ी देर के बाद जो है ना आलू ऐड करेंगे इंशाल्लाह। मिसाले हमारे अच्छे तरीके से ब्राउन हो चुके हैं, अब हम डाल रहे हैं आलू। बिस्मिल्लाह जी, अब आलू ये देखें जी, मिसाले अच्छे तरीके से ब्राउन हो चुके हैं। आज सोबत बनाएंगे, ऐसे खाएंगे सोबत? सोबत हाँ जी। तो फिर वो खीरे ये सामान तो आप नहीं ले आए? वो ले लेंगे जब ये तैयार हो जाएगी। चलें जी, ओके हो गया जी। आलू हमारे अच्छे तरीके से ये भी ब्राउन हो चुके हैं, अब जो है ना डालते हैं थोड़ा सा पानी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बस इतना काफ़ी है। वैसे ये सोबत कह रहे हैं लेकिन सोबत नहीं बनाई क्योंकि आज जो है ना मोट भी नहीं है, दोपहर जरा सोबत बनाई थी बच्चों ने, मुश्किल खाएंगे बच्चे ये। चले खाएंगे तो फिर बना लेंगे। बस इसे पानी लगा दिया मैंने, इसको बंद भी कर देते हैं और मैं सामान वगैरह इकट्ठा कर लूँ, ये सालन भी तैयार हो जाएगा, फिर रोटी बनाएंगे इंशाल्लाह ताला। कल आपकी खिदमत में हो गया हूँ मैं, फिर से हाल है। मैं जो है ना सो गया था, मैंने जरा कुछ नींद किया है, अब मैं जाता हूँ देखता हूँ कि अम्मी क्या कर रहे हैं। तो मैं अब आ गया, देखे अबू जो वापस आ गए, नमाज अदा करके अब जो है वीडियो की सेटिंग कर रहे हैं। हाँ जी अभी बुला, क्या हाल चाल है आपके? ठीक हो? तबीयत से ठीक है जी, फिट हो? लोग बना रहे हो जी, मेहनत कर रहे हो जी, बहन भाई आंटी अंकल देख रहे हैं? हाँ जी देख तो रहे हैं सब। हाँ जी। चलें जी, इफ्तारी का टाइम होने वाला है, रेसिपी वगैरह बन रही है, बनाई है वीडियो? हाँ जी बहुत बनाई है। अच्छा हाँ, बस आराम से थोड़ी सी देर आटा लेके जा रही हूँ, फिर बनाएंगे रोटी। हाँ जी। चलना जी ठीक हो गया, मैं वीडियो एडिट कर लूँ वो हेल्पिंग वाली वीडियो। जान कितने देर को भूख रही है? हमें थोड़ी जी देर है, थोड़ी जी देर नजर ही एक देर है, हमें सारा तैयार है। भूख डाढ़ी लगी खड़ी है जी हाँ। कौन है ना चूरी कोट के खादी वे चूरी ना, बस होने दे तैयार थी वे जी। हमने जो ना पेड़ बना रहे हैं। हाँ जी, हबीबुल्लाह को भूख बहुत ज्यादा लगी हुई है और मैंने सोचा जल्दी जल्दी पेड़ बना लो, सालन भी बन जाएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। वालेकुम सलाम। इधर जी ब्लॉग बनाया जा रहा है, सालन बस मैं उतार रही हूँ, आ जा लुक चेक करवाएं हबीबुल्लाह। खुशबू बहुत प्यारी प्यारी आ रही है जी। हाँ जी, ये मैं इधर रख दूँ, इधर बच्चे ना आए क्योंकि ये बहुत ज्यादा गर्म है, ये जल चुकी है। रोटी लग चुकी है हबीबुल्लाह, आप परेशान नहीं हो ना, पहली रोटी मैं आपको दूंगी ठीक है? हाँ जी, क्योंकि मेरे बेटे को जो है ना बहुत ज्यादा भूख ली, एक लकड़ी जो है ना अंदर पड़ी है तंदूर के अंदर लेकिन उसे निकालती नहीं हूँ, अगर निकाल दूंगी तो रोटियाँ नहीं लगेंगी। बिस्मिल्लाह। चलें जी, पहली रोटी लग चुकी है तंदूर के अंदर। हाँ जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम हबीबुल्लाह, पहले जो है ना आपने दादे अबू को रोटी दे दें ठीक है? हाँ जी, क्योंकि उसको जो है ना रोज़ा नहीं है, मेरी रोटी भी अंदर चली गई है, ये देखे नीचे गिर गई थी। अल्लाह का, मैं जब अपनी रोटी लेकर आ गया हूँ, अब जो है ना मैं खाऊंगा, मुझे जो है ना भूख लगी हुई है। बिस्मिल्लाह। आप ये आ जाए, अब रोजा इफ्तार कर ले, अदालत भी हो रही है और मैं जो है रोजा इफ्तार कर रहा हूँ। माशाल्लाह जी, इधर बनाई जा रही है सोबत चूरी। हाँ जी। और दादी बच को भी देख रही है, हाथ मुंह भी नहीं धोया है, हाथ मुंह धो, सारी नोजी लगी हुई है, लिम लगी हुई है, ये नक्का दे उते लिम लगी खड़ी है।
हाथ दुआ मुंह दुआ गंदी बच्ची। और इधर जी सलाद भी बनाया जा रहा है और हबीबुल्ला ने इफ्तारी कर ली है ना। इफ्तारी कर ली है, हबीबुल्ला कहता है मैं चूरी खाऊंगा। हाँ। मैंने जो है ना रोटी पूरी इफ्तारी अल्हम्दुलिल्लाह हो चुकी है, खाना जो है ना अब सब खाएंगे। हाँ सुबह बनाई जा रही है, उधर जो है ना कुबै वो बना रहा है खीरे सलाद। और भी कोई चीज है सलाद में है? प्याज काटेंगे, प्याज चलो थोड़े से काट लें। ये देखें इस तरह जो है ना हम सोबत हमारी सोबत होती है जी, है ना। हाँ जी सोबत है। वाह जी वाह, वाह जी वाह, हबीबुल्ला है सोबत खाएंगे। अच्छा वाह, नमाज पढ़ ली आपने? नमाज अभी अदा करनी है। उधर बत को धो आई है हाथ मुंह है, धोगी देवी? हाँ दे सही ना कर चोला। हाँ मेरे साफ सुथरी बदी रहेगी कर, समझ जाइए। हाँ। नमाज पढ़ी भी जी आ क्या कर, जी आ नमाज पढ़ी भी? हाँ। जी आ क्या कर, जी आ। अच्छा सलाम कीता अभी? हाँ। जी आ क्या कर, जी आ। सलाम वला कर, वला कीते वला हुन कर, हुन सलाम कर। आते वाले को बोल के दी बच्ची। अस्सलाम वालेकुम आंटी अंकल, कैसे हैं आप सब? ठीक हो? इधर फिर सलाद डालेंगे और मजे मजे से खाएंगे। हाँ जी जी आलू सोबत है जी, आलू सोबत। आलू ले में लगी करी है गद्दी बच्ची। चलो जी इधर ऊपर सलाद डालो फिर बैठ के खाते हैं। जिस बहन भाई ने अगर सोबत हमारे साथ मिलकर खानी आए तो जल्दी से आ जाए, मोस्ट वेलकम। हाँ जी आ सकते हैं जी सब। देखो भाई कितने हाँ, सब भाभी अगर देख रही हैं तो ये आपके लिए बना रही है। हाँ जी मैं आपके लिए बना रही हूँ, जल्दी जल्दी आ जाए तो फिर जो ना नहीं तो ये खत्म हो जाएगी। हाँ जी चलें जी, मेरे ख्याल में वीडियो को एंड करते हैं यहीं पे, क्या ख्याल है? जैसे आपकी मर्जी, जितनी भी है ठीक है, कोई पता नहीं कितनी बनी, बस जितनी है ठीक है। चलें जी अपना ख्याल रखना है, अपनी बच्चों का, अपनी फैमिली का। हाँ जी, अपने आसपास रिश्तेदारों का, प्यारों का, सबका ख्याल रखना और हमें रखना है। दूं यार। हाँ तो फिलहाल के लिए अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद अल्लाह हाफिज।